तो भाई हम आ चुके हैं अदनान भाई के प्रोजेक्ट पे जो कि नॉर्थ टाउन रेजिडेंसी फेज़ 1 में चल रहा है। और अगर इनकी कंपनी की बात करें तो भाई एम ए कंस्ट्रक्शन के नाम से इनकी कंपनी है। तो इससे पहले भी हमने यहाँ पे विज़िट किया था जब इनकी बुनियाद डल रही थी। जब ये टैंक बन रहा था तो हमने देखा भाई बहुत ज़बरदस्त किस्म का आला क्वालिटी का मटेरियल इस्तेमाल कर रहे थे। तो भाई आज हम अचानक से यहाँ पर आए हैं और हमने देखा जो कि मटेरियल इन्होंने नीचे इस्तेमाल किया था बुनियाद में, भाई वही देखते हुए ऊपर भी ये लेके आ रहे हैं। तो भाई अमरीली स्टील का सरिया इस्तेमाल करते हैं। तो भाई बहुत कम ठेकेदार हैं जो कि भाई अच्छे मटेरियल में आपका घर बना के आपको देते हैं। तो वो उसी में से एक अदनान भाई भी हैं। तो आप इनसे रब्ता कर सकते हैं। अगर अपने ख्वाबों का घर अच्छे मटेरियल में बनाना चाहते हैं तो भाई अदनान भाई से रब्ता करें।